दुनिया के 4 ऐसे प्राणी जो सबसे लंबे समय तक जिंदा रहते हैं। पहली, ग्रीनलैंड शार्क। ये शार्क्स 500 साल तक जिंदा रह सकती है और वैज्ञानिकों ने यह साबित किया है कि ग्रीनलैंड शार्क्स कम से कम 250 साल तक जिंदा रहती है और इन शार्क्स की लंबाई या हाइट 1 साल में 1 सेंटीमीटर से भी कम बढ़ती है। दूसरी, बाउहेड व्हेल। ये व्हेल्स 200 साल से ज्यादा जिंदा रहती है जो आर्कटिक महासागर में देखने मिलती है। तीसरे, सेशेल जायंट टॉर्टोइस की स्पीशीज में आने वाले कछुए 150 साल से ज्यादा जिंदा रहते हैं। और आखिर में लॉबस्टर्स, जिनकी कोई वैज्ञानिक साबिती नहीं है कि ये कितने वक्त तक जिंदा रह सकते हैं, क्योंकि अधिकतर लॉबस्टर्स किसी का शिकार हो जाते हैं या किसी बीमारी की वजह से मर जाते हैं। आने वाली रिसर्च हमें बताएगी कि लॉबस्टर्स कितने साल मैक्सिमम जिंदा रह सकते हैं।